तो भाई वीडियो बना रही है, हम देख रहे हैं ये बनाएगा रूबिक्स क्यूब कितने मिनट में सॉल्व होगा? 2 मिनट में। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। टाइमर चालू करता हूँ। स्टार्ट। चलो भाई देखो 16 सेकंड, 18, 19 अभी तक हुआ नहीं इसका। इतने का तो वर्ल्ड रिकॉर्ड है भाई, 2 सेकंड का। हो गया 41 सेकंड हो चुके हैं। भाई जैसे तो टाइम 1:10 हो चुका है। 1 मिनट 16 सेकंड 17, 18 और अभी तक शायद हो चुका है, आधे से ज़्यादा पूरा हो चुका है। बहुत तेजी वहाँ चल रहा है। देखिए भाई इसने 1.56 सेकंड्स में कंप्लीट कर लिया।